हेलो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं वेज पुलाव। आज ये पुलाव हम पके हुए चावलों से बनाएंगे, तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे ली गोभी, बीन्स, प्याज और गाजर, ताकि हमारा पुलाव बिल्कुल कलरफुल दिख सके। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई में तेल डाल लिया और ये तेल गर्म हो गया। इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले, तेज पत्ता, छोटी इलायची, 3 काली मिर्च और दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा, 2 लौंग। इसमें डालेंगे प्याज। प्याज को अच्छे से लाल होने तक भूनेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से लाल हो गए, इतने लाल होने चाहिए हमारे प्याज। ये देखिए डार्क रेड कलर। इसमें डालेंगे छोटा सा टुकड़ा अदरक का कुटा हुआ। अब इसमें हम सारी सब्जियां डालेंगे। इनको हम पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, सारी सब्जी पक गई। इसमें डालेंगे हल्दी, इसमें हम ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि हमने खड़े मसाले डाल दिए। सिर्फ हल्दी डालेंगे अभी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको। अब हम इसमें डालेंगे टमाटर, चॉप करके बारीक। टमाटर डालते ही हम नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और इसको हम 5 मिनट के लिए ढक के पकाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, 5 मिनट हो गए। अब हम इसमें डालेंगे 2 चम्मच दही की। दो चम्मच दही डालेंगे अब हम इसमें। इसमें उबाल आ गया। जब तक उबाल नहीं आता हमको इसको कंटिन्यू हिलाना है, नहीं तो दही पड़ सकती है। 2 मिनट के लिए और पकाएंगे हम इसको। देखिए फ्रेंड्स, 2 मिनट हो गए। अब इसमें डालेंगे पनीर। अगर आपके पास है तो डालो, वरना कोई ज़रूरी नहीं है, आप सिर्फ सब्जियों के साथ भी बना सकते हैं। बिना पनीर के बड़ा टेस्टी बनता है ये पुलाव। आप बिना पनीर के भी बना सकते हैं, अगर हो तो पनीर डालें। हम इसको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से मिलाएंगे और 2 मिनट के लिए और पकाएंगे बस। अब इसमें डाल देंगे हम चावल पके हुए। अब हम इसमें सारे पके हुए चावल डाल देंगे और हल्के हल्के हाथों से मिलाएंगे बिल्कुल। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे पुलाव बनके तैयार हो गए। इसमें डालेंगे धनिया। अब हम इसको एक थाली में निकाल लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा वेज पुलाव बनके तैयार हो गया। आप इसको लेफ़्ट ओवर राइस से भी बना सकते हैं या फिर फ्रेश राइस से भी बना सकते हैं। बड़ा टेस्टी लगता है ये। बच्चों को टिफ़िन में भी डाल के दे सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। आप एक बार ज़रूर बना के देखना। आप इसको दही के साथ एंजॉय करें या रायते के साथ एंजॉय करें। थैंक यू एवरीवन।